दोस्तों, खांसी एक परेशान, बाधित करने वाली दर्दनाक बीमारी है। यह हमारी नींद को बर्बाद कर सकती है। भले ही हमारी नौकरी मांग करे, हम जोर से बात नहीं कर सकते। ऐसी स्थिति में हम में से ज्यादातर दवा की दुकान की ओर भागते हैं और दवाइयां उपयोग करते हैं। हम ऐसा क्यों करते हैं जब हमारे घर पर इस रोग का कुछ समाधान है? क्या आपको गले और छाती में कुछ जमा हुआ महसूस हो रहा है? सांस लेने में तकलीफ हो रही है और लगातार छींकें आ रही हैं? ये सारे लक्षण बलगम जमा होने के होते हैं दोस्तों। साथ ही नाक बहना और बुखार आना भी इस समस्या के प्रमुख लक्षण हैं। बलगम हालांकि खतरनाक नहीं होता, लेकिन अगर ये लंबे समय तक जमा रहे और इस सबको सांस संबंधी अन्य समस्याएं हो सकती हैं। बलगम जमने के बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे कि सर्दी जुकाम, फ्लू, वायरल इन्फेक्शन, साइनस और अत्यधिक स्मोकिंग। आज हम आपको एक ऐसा घरेलू उपाय बताएंगे जिससे आपके छाती की बलगम तथा खांसी का नामो निशान मिट जाएगा। तो केमिकल से भरपूर दवाइयों पर पैसे क्यों खर्च करने जब आपके पास इस समस्या का आयुर्वेदिक उपचार है। इसके लिए जो हमें सामान चाहिए वो है आधा किलो गाजर और 3 से 4 चम्मच शहद। सबसे पहले गाजर के टुकड़ों को काट लें। अब गाजर को पानी में डालकर उबाल लें ताकि यह मुलायम हो जाए। गाजरों को जिस पानी में उबाला हो उस पानी को संभाल कर रखें। अब गाजरों को ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड करें और गाजरों के पानी में शहद मिक्स कर लें। अब इस मिश्रण में ब्लेंड की हुई गाजर डालकर मिक्स करें। अब इस मिश्रण को ठंडी जगह पर यानी 8 से 10 डिग्री सेल्सियस तापमान पर स्टोर करके रख दें। रोजाना दिन में 3 से 4 चम्मच इस मिश्रण का आपने सेवन करना है। 1 से 2 दिनों में आपको फर्क का नजर आने लगेगा और कुछ ही दिनों में छाती की बलगम और खांसी का सफाया हो जाएगा। बहुत ही आसान उपाय है और आजकल गाजर का सीजन भी है और सर्दी जुकाम में ऐसी समस्याएं होती रहती हैं, तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी जानकारी आज की। उम्मीद है आपको ये छोटा सा उपाय अच्छा लगा होगा। तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जरूर कीजिए ताकि वो भी इसका फायदा उठा सके। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारियां लेकर आते रहेंगे, तो जुड़े रहिए रेमेडी अपडेट्स के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।